एन एरा विच टेक्स यू बैक, मतलब एक पूरे आपको एक ज़माने में ले जाता है। और मैं स्पेशली वैगन कार्स का बड़ा शौकीन हूँ, तो मुझे स्पेशली वहाँ पे जो मर्क रखी हुई है एंड आगे एक सुबरबैन है, मैं मतलब देखे सो सरप्राइज और टेकिंग एंगल, एक अलग अलग एंगल से मैं उसके फ़ोटोज़ ले रहा था। एंड इवन यहाँ पे भी जो है एक बहुत ही यूनिक कलर्स की जो कार है स्पेशली, और उन दिनों का पूरा एक जनरेशन में हम चले जाते हैं। तो हैट्स ऑफ टू ऑल दीज कार ओनर्स दैट दे हैव मेंटेन्ड इट सो वेल till the date. I'm a petrol head myself, and just because of that, I love coming to see all these vintage cars. I'm into modern supercars, but it doesn't matter if it's modern or vintage. You know, modern cars are inspired by vintage cars, so that's why I love to come here and see the original design where it came from. You know, and I love the designs and the logos and the how people have maintained their cars. It's really amazing, and like kudos to the owners. મારું રેટિંગ છે 5 માંથી 5. 5 out of 5 ratings આપી શકું છું. I would like to give 5 out of 5 rating for this amazing event. 5 out of 5 stars to the event. कितनी गाड़ियां हैं? कार आर 80 and about 30 motorcycles. मोटरसाइकिल भी है। Yeah, and बहुत पुराना मोटरसाइकिल भी है। हमारे गुजराती लोगों की गाड़ियां हैं। ये देखिए आप, ये डीजल से चलती है, पेट्रोल से और बढ़िया चलती है। अच्छा, वाह, हाँ जी, सब चलती है। ये 1951 का शेवरले है। 1951 का शेवरले, the owners of the car. आप कहाँ के रहने वाले हैं? अहमदाबाद के। अहमदाबाद, वाह वाह, बहुत सुंदर। आपने बड़ी संभाल के रखी है। तो इसके पुर्जे वगैरह मिल जाते हैं? इम्पोर्ट करने पड़ते हैं। इम्पोर्ट करने पड़ते This is a 58, हैं। ओह, वेरी गुड, ये बड़ी प्यारी है। 56 Chevrolet, and this Chevrolet, 56। yes sir, and this Chevrolet also took Jawaharlal Nehru on a convoy. अच्छा, It was used then. जवाहरलाल नेहरू ने यूज की है और 1956 की है, यूएस की बनी है। Yeah.
فيها والجنة الجنة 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 الله يكرمني فيها الله يكرمني فيها. On behalf of Gujarat Vintage Car Classic Car Club, we'd like to present a small memento to Honorable Governor Shri of Gujarat. Thank you so much. Munna Bhai, for continuing to support this movement for 5 shows in a row. Thank you, sir. The next one, Mr. Vinod Hygrieve. Thank you so much, sir. The most wonderful person I have met with such a large heart. And last but not the least, the man behind the show and the initiative of FHVI, Mr. Ravi Prakash. I said it too soon. I have Navroz waiting to be felicitated by Honorable Governor Shri. Navroz, our founder member. It is a privilege to be felicitated by Acharya Devrat Ji, our Honorable Governor Shri of Gujarat. Sir, may I request you to please share a few words? Oh, I also get this, yeah, for doing all this work. माननीय डॉक्टर रवि प्रकाश जी, माननीय श्री हमेश पटेल, माननीय श्री सुबोधनाथ जी, माननीय श्री विनोद हाथग्रीव, माननीय श्री नवरोज तारापुर, माननीय श्री चंदन नाथ जी, भाई और बहनों, आज मुझे अपार प्रसन्नता है कि मंच पर बैठे हुए हमारे इस फाउंडेशन के सभी मेंबर्स, अधिकारी और अहमदाबाद से आए हुए सभी भाई और बहन जो इन पुरातन कारों को देखने के लिए आए हैं, मोटरसाइकिल्स को देखने के लिए आए हैं। ये हेरिटेज आप लोगों ने संभाल करके रखा है, ये बड़ी प्रसन्नता की बात है। 1920 से लेकर 1980 तक इस बीच में दुनिया में जो कारें बनी और उनका प्रचलन हुआ, उनको भारत में आज भी इन सब महानुभावों ने संभाल करके रखा है। और इन पुरातन कारों को संभालना कितना मुश्किल है ये आप सभी जानते हैं, लेकिन इन सब लोगों ने इन कारों की चमक कम नहीं होने दी और ये सब वर्किंग में है। कल ये सैकड़ों किलोमीटर की यात्रा के लिए प्रस्थान करेंगी और युवा पीढ़ी को इन पुरातन कारों को जानने समझने का मौका मिलेगा और ये मॉडल देखने को मिलेंगे। मैं बधाई देता हूं उन सभी ऑनर्स को जिन्होंने इन कारों को संभाल करके रखा है। ये दुनिया का एक हेरिटेज है, लेकिन मैं भी आपको एक जानकारी देना चाहता हूं कि आपके इस हेरिटेज को संभालने में मेरा भी योगदान है। मैंने अपनी भाषा को संभाल करके रखा है, मैंने अपनी संस्कृति को संभाल के रखा है और मेरे जैसा धोती वाला आप में एक भी नहीं है। और पूरे इस गुजरात में भी बड़े कम मेरे जैसे हेरिटेज आपको मिलेंगे। मेरे को अपने खान पान पे गर्व है, अपनी भारत की भाषा, संस्कृति, कल्चर पे गर्व है और मैं उस मूलभूत चीजों को संभाले बैठा हूं जो महात्मा गांधी ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इन सांस्कृतिक मूल्यों के द्वारा भारत को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराया था। आज आवश्यकता है
अपने हेरिटेज को संभालने की, क्योंकि भारत जैसी संस्कृति दुनिया में कहीं नहीं है। आज के इस दिन में आह्वान करूंगा, इन सब लोगों को मैं बधाई देता हूं जिन्होंने इन कारों को संभाल करके रखा है, और मैं सबको संदेश देना चाहता हूं कि हेरिटेज, आप हमारे घर में बूढ़े बूढ़ी माता पिता बैठे हैं, दादा दादी बैठे हैं, उनको भी संभाल के रखना हमारा नैतिक कर्तव्य है। उनकी सेवा करना, सम्मान करना, जैसे गाड़ियां चमक रही हैं ऐसे हमारे बूढ़े भी चमकते नजर आने चाहिए, उनका सम्मान होना चाहिए। ये भारत का कल्चर है, संस्कृति है। मातृ देवो भव, पितृ देवो भव। वो देवता हैं जिन्होंने हमें जीवन दिया और हमें इस योग्य बनाया कि हम आज पुरातन गाड़ियों को भी संभाले हुए। तो आज मैं पुनः अपने मंच पर बैठे हुए सभी साथियों को और इनके साथ युवा पीढ़ी के भी जवान जुड़ गए हैं कि जो इस हेरिटेज को संभाले हुए हैं, आने वाली पीढ़ियों को इनकी जानकारी दे रहे हैं। मेरी खुद की उत्सुकता थी, आज मेरे आदरणीय मेहमान मेरे घर पे मिलने के लिए आए, तो मैंने कल व्यस्तता होने के कारण आपको आज का समय दिया, और मेरी खुद इच्छा थी कि मैं इन पुरातन कारों को देखूं कि किस प्रकार से लोगों ने समय समय पर नए नए मॉडल का आविष्कार किया, और धीरे धीरे आज कार बहुत उन्नत हो चुकी हैं। लेकिन भले वो कितनी उन्नत हैं, लेकिन इन पुरातन की गरिमा को हम ठुकरा नहीं सकते, झुठला नहीं सकते। जिन जिन भाइयों ने मोटरसाइकिल संभाल करके रखे हैं और ये कारें संभाल करके रखी हैं, उन सब को मैं बहुत बधाई देता हूं और बहुत साधुवाद देता हूं। धन्यवाद। बाजू बाबू समझो इशारे, हॉर्न पुकारे, पम पम पम, यहाँ चलती को गाड़ी कहते हैं प्यारे, पम पम पम। बाबू समझो इशारे, हॉर्न पुकारे, पम पम पम, यहाँ चलती को गाड़ी कहते हैं प्यारे, पम पम पम। आई रि बाबा रि बाबा बाबा रि बाबा रि बाबा बाबा रि बाबा रि बाबा बाबा रि बाबा रि बाबा। बातों की एक बात यही है, क्या भला तो क्या बुरा कामयाबी में जिंदगी है, बोलो। 100 बातों की एक बात यही है, क्या भला तो क्या बुरा कामयाबी में जिंदगी है। Ready for flag off? Everybody give a big hand. Yo, yo. One more, the Der MG. Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's. Schumacher.
है।